दोस्तों यहाँ पर एक गेम चल रहा था जिसमें जो बंदा 3 सेकंड में दूध वाली बोतल पिएगा उसे 1 लाख इनाम मिलेगा और फिर मुकाबला शुरू हो जाता है। सबसे पहले ये लड़का आता है और दूध वाली बोतल को 6 सेकंड में पीता है और हार जाता है, और फिर ये मौलवी आता है और दूध वाली बोतल 7 सेकंड में पीता है और हार जाता है, और फिर इसी तरह सब बारी बारी करके दूध वाली बोतल पीते हैं, मगर कोई भी 3 सेकंड में नहीं पी पाता। आखिर में ये आदमी आता है, लेकिन अब ये 3 सेकंड में पी पाएगा या नहीं उसे देखने से पहले आप लड़कियों को तो लाइक करते हैं जो आपको जानती भी नहीं, लेकिन उस अल्लाह को लाइक सब्सक्राइब नहीं करते जिसने आपको पैदा करके हर चीज की सहूलत दी। देखता हूँ आज अल्लाह के लिए कौन कौन लाइक सब्सक्राइब करता है। और फिर ये आदमी भी हार जाता है।